यार भाई दूसरों की जिंदगी क्यों रिस्क पे डाल रहे हो उसके चक्कर में, है ना। तो बस यही कहना था मुझे। तो कैसे हैं आप लोग? आज मेरे पास इतनी कमाल चीज़ है ना, इतनी कमाल चीज़ है कि भाई आपका दिल ना उछल के आपके हाथ में आ जाएगा। इतनी तगड़ी चीज़ है भाई, बता रहा हूँ कसम से। तो इससे पहले हम शुरू करें भाई, सबसे पहले मैं जल्दी से धन्यवाद कह दूँ क्विजार गेमिंग को, क्योंकि भाई गेम प्ले दिया है उसने मुझे, है ना। तो थैंक यू तो कहना ही पड़ेगा। उसके चैनल का लिंक होगा डिस्क्रिप्शन में, जाके देखो उसे। ओके शुरू करते हैं तो बिना किसी बकचोदी के। ये आजकल के बच्चों को हो क्या रहा है, मतलब कैसे कैसे गाने सुनते हैं लोग। मतलब गाने सुनो भाई बढ़िया, लेकिन किस तरीके से सुन रहे हो तुम लोग गाने। मतलब कभी ऐसे सुनते हैं और अब ये नई चीज निकली है। मतलब